الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه البررة أجمعين، والحمد لله رب العالمين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. نگران جلسہ حضرت العلامہ مولانا حافظ و قاری محمد نظام الدین غوری صوفی صاحب مدت فیوزہ، صدر انجمن طلباء قدیم و محبان جامع نظامیہ، اور جمیع ناظرین کرام، جیسا کہ آپ حضرات بخوبی واقف ہیں کہ آج کا جو عنوان آپ حضرات کے گوش و گزار کیا گیا اور بتلایا گیا کہ وضو میں ہونے والی عمومی طور پر پائی جانے والی غلطیاں، جس میں عمومی طور پر ہم حضرات اس چیز کا خیال نہیں رکھا کرتے کہ دراصل وضو کیا ہے. حدیث پاک میں بھی آیا ہے کہ الوضوء مفتاح الصلاة، وضو نماز کی کنجی ہے. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ نماز کو درست کریں، نماز کو جیسی پڑھنی ہے ویسی پڑھیں، تو آپ کو اس کے لیے وضو کو درست کرنا ضروری ہے. اگر آپ کا وضو درست ہوگا، صحیح ہوگا، تب آپ کی نماز بھی درست ہوگی اور دوسرے تمام کام درست ہوا کریں گے. اور ایک حدیث پاک میں آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: کیا کوئی آدمی کے گھر کے سامنے سے پانی کی نہر بہتی ہے اور وہ دن میں 5 مرتبہ اس میں سے غسل کرے، نہائے، تو کیا کوئی پاکی اس کے جسم پر رہتی ہے باقی؟ صحابہ کرام نے کہا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا تو کچھ نہیں ہو سکتا، ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی آدمی 5 مرتبہ غسل کرے تو کوئی چہرے پر پاکی ناپاکی رہے جسم پر. تو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ ایسا شخص جو دن میں 5 مرتبہ وضو کرتا ہے، اس کا معاملہ بھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے صغیرہ گناہ ایسے ہی پاک ہو جاتے ہیں جیسا کہ ایک آدمی 5 مرتبہ غسل کرنے کے بعد پاک ہو جایا کرے گا. ایک اور آخری حدیث پاک میں عرض کر کر کے اپنے مسائل کی طرف آگے بڑھتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کل قیامت کے دن اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے، ان کی معرفت کیسے ہوگی، لاکھوں کروڑوں اربوں ہوں گے؟ تو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان کے اعضائے وضو کی وجہ سے ان کو پہچانوں گا. ان کے اعضائے وضو جو ہے اس بات کی علامت ہوگی کہ وہ میرے امتی ہے اور میرے فالوورس ہے اور میری امت کے لوگ ہیں. کیونکہ ان کے اعضائے وضو جہاں جہاں وہ وضو کرتے تھے، یعنی چہرہ دھوتے تھے، ہاتھ دھوتے تھے، پیر دھوتے تھے، سر کا مسح کرتے تھے، تو یہ جو ہے کل قیامت کے دن چمکنے لگیں گے، جس کی وجہ سے وہ لوگ پہچانے جائیں گے. معزز سامعین کرام، وضو کہتے کس کو ہیں؟ وضو دراصل کہا جاتا ہے کہ تمام اعضائے وضو پر، یعنی چہرہ، دونوں ہاتھ اور دونوں پیر، سر کا مسا ہے، تو یہ تینوں چیزوں پر سے پانی کا بہانے کو وضو کہا جاتا ہے. اعضائے مخصوصہ، یعنی کچھ مخصوص پارٹس جو ہیں آپ کے پارٹس آف باڈیز ہیں، ان پر سے ایسا پانی بہانا کہ جہاں سے بہانا، میں آگے جا کر کے آپ کو اس میں ہماری پائی جانے والی غلطی کا ذکر کروں گا. قرآن کہہ رہا ہے: فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، اپنے چہروں کو دھو، وَأَيْدِيكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، اور دونوں ہاتھ کونیوں تک دھو، وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اور پیر ٹخنوں تک دھونے کا حکم ہے، مسح خالی سر کا کرنے کا حکم ہے.
अब मिसाल के तौर पर मैं आपको बता दूं कि अक्सर हमारे से जो गलती होती है वजू के करने में, हम हाथ में पानी ले लेते हैं, पानी लेते हैं, लेकर के चेहरे पर पानी ऐसा करे करकर हम ऐसा हाथ फेर लिया करते हैं। मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूं ताकि आपको मसला पता चल सके। हम पानी लिए, हाथ चुल्लू भर पानी है और हाथ यहाँ पर डालते हैं, डाल करके बाकी का हाथ, कच्चा हाथ हम फेर लेते हैं सर पर, और हम समझते हैं कि हमने एक मर्तबा चेहरा धो दिया। इसी तरह हम तीन मर्तबा कर करके वजू को खत्म कर लेते हैं। हाथ पर पानी लेते हैं, हाथ पर डालते हैं और ये कच्चा हाथ ऐसा पीछे से फेर लेते हैं, फिर दूसरी मर्तबा भी यही, तीसरी मर्तबा भी यही, हमारा वजू खत्म हो जाता है। जबकि कुरान क्या कह रहा है, फगसिलु वुजूहकुम, अपने चेहरों को धो, मसाह करो नहीं कहा, मसाह सिर्फ सर का है। आप जो यहाँ पर जो फ्रंट पे जो पानी बह रहा है ये गुसल हो रहा है, और ये जो आप हाथ गीला फेर रहे हैं ये मसाह हो रहा है, ये मसाह हो रहा है। तो जबकि कुरान का तो हुक्म ये है चेहरा धो, हाथ सामने पानी डल रहा है, इधर से कच्चा हाथ आप फेर रहे हैं, तो इधर गुसल हुआ इधर मसाह हुआ। जबकि कुरान का हुक्म क्या है, अगर एक बाल बराबर जगह भी अगर गुसल ना हुआ, पानी एक कतरा पानी भी ना बहा वहां से, तो वो गुसल, वो वजू नामुकम्मल होगा, वो वजू नामुकम्मल होगा। तो उसके लिए तरीक़ेकार क्या है, पानी ले लेकर फ्रंट साइड पर डाल ले, ये बह गया पानी, फिर दूसरी मर्तबा राइट और लेफ्ट पर भी डाले इसी तरह, तो ये तीन जगह आप जब पानी बहाएंगे तब जा करके आपका चेहरा एक मर्तबा धुलेगा। आप हाथ पर पानी डाले बहाए तो यहां पर बहा, अब आजकल तो नल वगैरह है, उसकी कोनी से जरिए से ये फ्रंट एरिया भी आपका भिगोना और पानी का बहाना जरूरी है, नहीं तो लोटे वगैरह से पानी डाले आप ऊपर से, तभी जा करके आपका वुजू मुकम्मल होगा। अक्सर जो हजरात ये गलती किया करते हैं। हाँ अलबत्ता जब आप चेहरा पूरा धुल जाए, आपका गुसल हो जाए, उसके बाद मसाह कर लेना मुस्तहब है, मगर गुसल छोड़ करके मसाह करना मुस्तहब ही नहीं बल्कि आपके वुजू को नाकिस किया करता है। जब सबसे पहली मेजर गलती जो हमारे पास जो पाई जाती है वो ये होती है कि हम लोग ये बहुत बड़ी गलती करते हैं कि गुसल जहां पर करने का हुक्म है वहां पर हम लोग मसाह करते हैं। ये एक मसला है सबसे बड़ा जो अक्सर लोगों में पाया जाता है। अच्छा, इसके अलावा दूसरी चीज क्या होती है कि सर का मसाह है। सर का मसाह का तरीक़ेकार क्या है, उमूमन बाज़ हज़रात देखा देखी भी होता है हमारे पास, ऐसा है कि हम लोग दलील वगैरह नहीं देखते, ये देखते भाई चलो इनको कर रहे हैं, इनको देख के फॉलो करना शुरू कर दें। हम जहां पर रहते हैं अरब ममलिकत वगैरह में, अरब दुनिया में रहते हैं, तो हम अरबों को देखते हैं, वो मसाह बस ऐसा ऐसा कर लेते हैं, तो हम भी समझते हैं कि थोड़े बाल गीले कर लें तो हमारा मसला हल हो जाएगा। नहीं, मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में और अबू दाऊद शरीफ में, दूसरी और कोई कुतुब अहादीस में ये हदीस पाक मिलती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाँव सर का मसाह करते थे, वमसहु बिरुउसिकुम कहा गया। तो सर का मसाह का तरीक़ेकार क्या है, पानी गीले करें हाथ, छोड़ दें पानी, हाथ आपके गीले हैं, ये तीनों उंगलियों को ले जहां से बाल शुरू होते हैं वहां तक पीछे जाएं और पीछे से ये हथेलियों को लेकर के आएं, और फिर उसके बाद आपकी दोनों उंगलियों को कान में घुमाएं, कान के पीछे दो अंगूठे, आपका ये सारा हिस्सा मुकम्मल हो चुका है सर के मसाह से। अब रही बात पीछे का हिस्सा, गर्दन के पीछे कर लेना, ये मुस्तहब है, ये मुस्तहब है, फर्ज या वाजिब नहीं है, ये मुस्तहबात में से है। गर्दन के पीछे गर्दन का मसाह करना ये मुस्तहब है, क्योंकि अब ये मसला यहाँ पर ये होता है कि आपके सर किसको कहा जाता है, रुउस किसको कहा जाता है, रासुन कितना कहते हैं, अब इसमें इख्तलाफ है। सर का मसाह करो, सर किसको, क्या सिर्फ बाल जितने हैं उसको सर कहा जाता है या गर्दन भी सर में शामिल है, अब इसमें उलमाए किराम में इख्तलाफ है। तो मुस्तहब ये है कि गर्दन का मसाह करें, ताकि चूंकि वो उलमाए किराम के नजदीक जो गर्दन को सर के हिस्से में शामिल रखते हैं, क्योंकि बाल कहाँ तक आते हैं, मूवी तौर पर बाल जो है गर्दन तक आया करते हैं, गर्दन की ये आपके कांधे की लेवल तक बाल पहुंच सकते हैं मैक्सिमम मर्द हजरात के, तो इसलिए एतबार किया जाता है कि गर्दन भी जो है सर के हुक्म में शामिल की जाती है। तो सर का मसाह ये है, शाफई हजरात के नजदीक है कि सर के थोड़े से बाल कच्चे कर लेना, गीले कर लेना, उनके नजदीक सर का मसाह हो जाया करता है, उनके लिए उतना ही जायज है और उनके लिए उतना ही काफी है। मगर चूंकि हम हनफी है, जब हम हनफी है तो हमेशा रहते दम तक हनफी ही रहनी चाहिए,
ऐसा नहीं कि आज एक मसला उधर से ले लिए, एक मसला इधर से ले लिए, मसला मुकम्मल हो गया, हम नमाज पढ़ लेंगे, शाफई का थोड़ा झींगे खाना है, प्रॉन्स खाना है तो हम्बली बन जाएंगे वगैरह है, नहीं ये नहीं चलने वाला। एक आप मसलक जिस पर चलते हैं उसी पर जिंदगी गुजारनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आज हम्बली बन गए, कल मालिकी बन गए, परसों शाफई बन गए, नहीं। और बात आई है तो आपको अर्ज करते हुए आगे बढ़ूं कि मसलक बदलना भी कोई आम आदमी के बस की बात नहीं है, ना इजाजत है, ना आम आदमी के बस की बात है वो, ना आम आदमी को उसकी इजाजत है। क्यों? क्योंकि कौन मसलक बदल सकता है? उसके सामने चारों मसालिक रहे, हनफी, शाफई, हम्बली, मालिकी, चारों सामने रहे, सारे अहादीस उसके सामने हो, वो देखे कि भाई ये हदीस के करीब कौन सा मसलक है चारों मसलकों में से, उसको तब इख्तियार है, तब वो मुज्तहिद के मंजिल पर रहेगा, तो तब उसको इख्तियार है, या तो अपना इज्तिहाद अमली करे, इज्तिहाद के जरिए से अमल कर ले, या नहीं तो मुखल्लिद बनना भी है तो तब्दील करना है तो वो मकाम पर पहुंचना पड़ेगा। हमारे को यहाँ पर जरब यजरीबू को जेर जबर नहीं आती, हमें थोड़े थोड़े मसाइल नहीं मालूम, लोग नहीं नहीं मैं जो है मसलक बदल लिया। मौजूद सामईन किराम, ऐसा नहीं होता कि पहले तो ये किसी भी वजह से मसलक ना बदला जाए। अवाम को तो बिल्कुल इजाजत, या तो आप मुकल्लिद रहेंगे या मुज्तहिद बनेंगे। आप हम मुज्तहिद है नहीं तो अब मुकल्लिद बनना जरूरी है और लाजिम है। बगैर तकलीद के हम कोई भी गुजारा लाख ऐलान कर ले, हम तकलीद को नहीं मानते, तब भी वो किसी ना किसी की तकलीद किया करते हैं। ये आप लिख कर रख ले भाई, किसी को अल्लाह ताला आम अवाम में कह रहा हूं मैं कि किसी को ये नहीं पता कि भाई सारे कुरान की आयात कब नाजिल हुई, नासिख क्या है, मनसूख क्या है, सारे उसका जाहिर क्या है, बातिन क्या है, हदर क्या है, सारी चीजें मालूम हो, सारे अहादीस मालूम हो, उलमाए किराम के अखवाल मालूम हो, सहाबे किराम के आसार मालूम हो, तब जाकर के वो मुज्तहिद की मंजिल पर पहुंच सकता है जिसको अल्लाह चाहे, जिसको अल्लाह ताला वो मकाम इल्म इल्म और इल्म रफी से नवाजे, वो और बात है। तो मैं अदबन दरख्वास्त जमी हाजरीन से करूंगा कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप जो है आज हनफी है कल हम्बली बन जाएं, नहीं, कोई भी वजह हो सकती है किसी भी। हम अपने अकाबिरीन को देखें, मेरे पास एक मसला कुछ गुज़िश्ता एक साल भर पहले कुछ एक मसला आया था कि हुजूर सय्यदना गौसे आजम दस्तगीर रदियल्लाहु अन्हु अर्ज़ाहु हम्बली थे तो क्या हम हम्बली मसलक इख्तियार कर सकते हैं? तो मैंने कहा कि नहीं, आप जो मसलक पर चल रहे हैं उसी मसलक पर कायम और दायम रहें। क्यों? क्योंकि हमने अपने अकाबिरीन को जो बड़े पीर की औलाद ही से थे, बड़े बड़े अकाबिरीन थे, हमने उनकी औलाद में से बड़े बड़े अकाबिरीन को देखा है कि उन लोगों ने अपने मसलक को तब्दील नहीं किया। वो आपकी अकीदत का मरकज और आपका जो सिलसिला सिलसिले बैत का जो सिलसिला है, जो मसलक है, यकीनन वो कादरी है। हजरत बड़े पीर के साथ आपका ताल्लुक बिल अकीदा है, तरीकत का, सलूक का, यकीनन वो जारी रहे। आपका जो फिकही मसलक है उसको भी अपने रास्ते पर जारी वो सारी रखना चाहिए और कामजन रखनी चाहिए। अच्छा, एक और जो गलती जो वजू में अक्सर लोग करते हैं, अंगूठी पहने हुए हैं, अंगूठी तंग है, टाइट है, और वो अंगूठी में अगर पानी नहीं जा रहा है आपका उंगली की अंगूठी में, तो वो अंगूठी को उतारना या फिर उसको हरकत देकर पानी का पहुंचाना जरूरी है। अगर वो उस अंगूठी के अंदर पानी नहीं गया तो आपका वजू नहीं होगा। एक बाल बराबर जगह भी अगर आपकी सूखी रह जाए ना तो आपका वजू नामुकम्मल है। ये एक मसला याद रखें इस हवाले से। खवातीन के लिए है कि भाई वो अगर नाक की दाल है, कान के बालियां इस कदर बड़े और मोटे हैं, कान तो चले ठीक है, कान तो गुस्ल के लिए देखा जाएगा, वजू के लिए नहीं देखा जाएगा। अंगूठी है या फिर ऐसे टाइट कड़े या ब्रेसलेट पहने हुए हैं, जो ब्रेसलेट के नीचे अगर पानी नहीं पहुंचेगा तो उनका भी वजू नहीं होगा। जिस्म पर अगर आपके कोई पेंट है, ऑयल है, या चर्बी लगी हुई है, या आटा लगकर सूख गया है, खवातीन के साथ होता है, तो उन चीजों का दूर करना जरूरी है। अगर वो दूर नहीं करेंगे तो उनका वजू नामुकम्मल रह जाएगा। तो मौजूद सामईन इकराम, ये और इसके अलावा जो है दाढ़ी का खिलाल है। अगर आप सुन्नत तरीक़ेकार देखेंगे तो दाढ़ी में हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाल फरमाया करते और खिलाल करने का हुक्म दिया करते। और अक्सर हजरात बाजरात को हम ये भी देखते हैं कि अमामे या टोपी के ऊपर से मसाह करते हैं। अमामे और टोपी के ऊपर से मसाह नहीं होगा। सर का मसाह है, अमामे का या टोपी का मसाह नहीं है।
तो टोपी पहले उतार लें, बाद में उसके बाद फिर आप मसाह करें। ऐसा नहीं कि आप हाथ गीले कर लें फिर टोपी उतार रहे हैं, उतार कर, तो बेहतर यह है कि पहले टोपी उतार लें फिर हाथ गीले करें, कर करके उसके बाद सर का मसाह किया करें। और उसके अलावा अक्सर हम जो देखने में आता है वो ये है कि जरूरत से ज्यादा पानी खर्च करते हैं लोग, वुजू करते वक्त बेहिसाब पानी फेंके जा रहे हैं जितना जरूरत। 3 मरतबा धोना सुन्नत, 1 मरतबा चेहरे का धोना, हाथ का धोना, पैर का धोना फर्ज है, 3 मरतबा धोना सुन्नत है। 3 मरतबा से ज्यादा धोना ये मकरूह है, इसराफ है, बायस से गुनाह है और इसराफ भी है, अशद गुनाह है। अगर आप इसराफ कर रहे हैं पानी का तो ये चीजों से परहेज करना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा क्या होता है, वुजू कर रहे करते करते दुनिया की इधर उधर की बातें करते, हमारे पास बातें चल रही है, वुजू भी हो रहा है, नहीं, ये भी खिलाफ सुन्नत है। हबीब दावर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अच्छा, उसके अलावा अक्सर एक मसला और एक आता है कि बाज़ लोग क्या करते हैं, औरत के, ख़वातीन के बचे हुए पानी से वुजू करना, नहीं, ऐसा कोई तरीक़ेकार किताब और सुन्नत से जायज़ या मज़कूर नहीं है, ऐसा कोई तरीक़ेकार अहादीस तय्यिबा में हमें नहीं मिला करता। और अक्सर क्या होता है, कोनियाँ सूखी रह जाती है, बाज़ हज़रात की कोनियाँ सूखी रह जाती है, पानी चढ़ाते हैं कोनी सख्त रहती है तो वहां तक पानी नहीं पहुंचता और ये हिस्सा खास तौर पर सूखा रह जाता है और वुजू कर आ जाते हैं, वुजू कर आकर नमाज पढ़ने ठहर जाते हैं। और दूसरी चीज, एड़ियां सूखी रह जाती है, एड़ियों के पास खुसूसियत के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर खास तौर पर हुक्म दिया है कि अपनी एड़ियों को बचाएं, दोजख में जाने से बचाएं, दोजख में जाने से खास तौर पर एड़ियों को बचाने का हुक्म दिया गया। अच्छा, इसके अलावा एक और जो मसला हम जो अरब दुनिया में भी अक्सर देखा करते हैं वो ये है कि अल मस्हु अलल खुफ़ैन एक हुक्म है पुराने अहादीस तय्यिबा में, एक टॉपिक भी मिलेगा आपको, अल मस्हु अलल खुफ़ैन, खुफ पर मसाह करना, खुफ़ैन पर मसाह करना। खुफ कहते हैं मोजे को, सॉक्स जिसको हम कह लें, लेदर के जो सॉक्स होते हैं या मोजे या फिर सॉक्स जो मोजे होते हैं उसको कहा जाता है। इसमें 3 किस्म के सॉक्स होते हैं, सॉक्स 3 किस्म के होते हैं। पहला सॉक्स होता है चमड़े का, लेदर का बना हुआ। जब आप मदीने मुनव्वरा या मक्का मुकर्रमा तशरीफ ले जाते हैं तो देखते होंगे कि काम करने वाले या आइम्मा किराम वो लेदर के सॉक्स पहनकर फिरा करते हैं, नमाज भी उसी से पढ़ते हैं, तो वो सॉक्स पर मसाह करना जायज़ है, बल्कि हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी है। अगर आदमी मुसाफिर है, सफर पर है, तो 3 दिन 3 रात तक वो मसाह उस पर कर सकता है। आप वुजू कर लेंगे ताजा, चेहरा धोएंगे, हाथ धोएंगे, मसाह करेंगे, पैर धोएंगे, पैर धोने के बाद पैर सुखा करके वो चमड़े के सॉक्स पहन लेंगे जिसमें टखना जाहिर हो और पानी अंदर, टखना जाहिर हो, एक बात मैं मोजे के बाद में और दूसरी कैटेगरी में आऊंगा। तो ये आपका पहला सॉक्स होगा जो लेदर का होगा, जो चमड़े का होगा, जिसके अंदर पानी सरायत नहीं करता और आप बगैर जूता पहने के भी जमीन पर, पत्थर पर आसानी के साथ फिर सकते हैं। इस सॉक्स पर मसाह करने दोबारा जब वुजू करेंगे आप, वो पहन लेने के बाद खाली पूरा वुजू करेंगे, पैर धोने की बात आएगी तो हाथ गीला कर मसाह कर लेंगे उसके ऊपर, खत्म, चमड़े के ऊपर। इसको कहते हैं मौजे पर मसाह करना, अल मस्हु अलल खुफ़ैन। तो ये मुसाफिर है तो 3 दिन 3 रात है, और अगर मुकीम है यानी आम घर पर रहने वाला आदमी है तो उसके लिए 1 दिन 1 रात, बस ये हो गया आपका। इसके बारे में शाफ़ई, हम्बली, मालिकी, हनफी, सलफी, किसी के पास इख्तलाफ नहीं है, शिया हजरात को छोड़ करके तो किसी के पास इख्तलाफ नहीं है, हमारे पास सबके पास इस पर मसाह जायज है। ये हो गई, एक कैटेगरी हटा दें। अब दूसरा सॉक्स आता है कपड़े का, मोटे कपड़े का सॉक्स आता है जिसके ऊपर पानी डाले तो फौरी तौर पर आपके स्किन और जिल्द तक नहीं पहुंचता है और आप उसको पहनकर आसानी के साथ बाहर रोड पर भी फिरो तो कोई चीज चुभती नहीं है, पत्थर, कंकर वगैरह, क्योंकि वो मोटा किस्म का कपड़े का सॉक्स होता है। इसके बारे में भी अक्सर उलमाए किराम की राय है कि मोटा कपड़ा जिसमें फौरी पानी डालते ही सरायत ना करे अंदर,
तो इसके ऊपर भी अक्सर उलमाए किराम की राय यह है कि यह जायज है। इस पर अब जो कॉन्ट्रोवर्शियल मसला है, जो सबसे ज्यादा मुतनाज़िया मसला है, जिसके बारे में हम अरब दुनिया में देखते हैं, और माफ फरमाना हमारे लोग, जैसे मैंने अर्ज किया कि देखा देखी बहुत करते हैं और आसान तलबी है, आसानी के साथ कोई भी चीज एक्सेप्ट कर लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, तो हम देखते हैं कि वो ये है कि हमारे लोग नायलॉन के और जो कॉटन के सॉक्स होते हैं, कपड़े के जो नॉर्मल सॉक्स जो हम पहनकर शू के अंदर पहनते हैं, वो सॉक्स पर मसाह करना। सबसे बड़ा मसला यहां पर आके रुकता है। अहनाफ के पास ऐसे सॉक्स पर मसाह करने से ना वुजू होता है और ना ऐसे सॉक्स पहनकर मसाह करने के बाद नमाज पढ़ना जायज है, बल्कि अगर कोई इमाम ऐसी नमाज पढ़ाए तो नमाज का दोहराना भी जरूरी और लाजिम है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं अपनी बात को, अहम बात है। अगर कोई कपड़े के, कॉटन के, नायलॉन के सॉक्स पर मसाह कर करके, वाइप कर करके नमाज पढ़ ले तो ऐसी नमाज दोहराना जरूरी है। अगर कोई ऐसे इमाम के पीछे पड़ा है जो मसाह करता है तो उस नमाज का भी दोहराना जरूरी है। क्यों? क्योंकि पहली बात यह है कि ये कोई हदीस पाक से या ऐसे कॉटन के, पतले कॉटन के सॉक्स का हदीस पाक में सराहत के साथ जिक्र नहीं मिलता, नंबर एक बात। और एक हदीस ला करके जो इमाम अहमद बिन हम्बल ने नकल किया है, वो हदीस अहले हदीस हजरात पेश करते हैं कि आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा के हवाले से मिलता है कि हम जो है पतले कपड़े पर भी मसाह किया करते थे। पहली बात यह कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल नहीं है, सबसे पहली बात इस हदीस पाक के हवाले से। दूसरी बात, एक ही खबर वाहिद है, वो खबर वाहिद किसको कहते हैं, एक सिंगल हदीस। सिंगल हदीस जो है दलील नहीं बन सकती। शरीयत में कोई चीज को नाफिस करने के लिए खबर वाहिद काफी नहीं है, खबर वाहिद इसके लिए काफी नहीं है कि आप कोई शरई हुक्म नाफिस कर सके। और फिर वो कुरान क्या कहता है, फगसिलु वुजूहकुम व अईदीकुम इलल मराफिकी वमसहू बिरूसिकुम व अरजुलकुम इलल काबीन। पैर का धोना कुरान करीम से साबित है, और आप ला करके कुरान के हुक्म को अब हदीस से मसाह तोड़ना है तो आपको ऐसी दलील लाना पड़ेगा जो हदीस से मुतवातिर रहे, हदीस से मुतवातिर रहे, तो जो मौजे पर, चमड़े के खुफ पर जो मसे की हदीस है वो मुतवातिर है, वो मुतवातिर है जो इस कुरान करीम के हुक्म को सब्स्टिट्यूट कर सकती है। कुरान के हुक्म को नहीं तोड़ेगी मगर उसके अंदर गुंजाइश पैदा कर सकती है, यानी पैर का धोना सबसे अफजल है। अगर पैर के धोने में कोई मसला है, सफर है, आसानी देख रहे हैं तो ठीक है, खुफ ला सकते हैं क्योंकि वो हदीस मुतवातिर है। और ये जो नायलॉन के सॉक्स वाली हदीस है ये खबर वाहिद है, सिंगल सहाबी क्या एक सिंगल अमल है, वो भी ताबई नकल कर रहे हैं कि हमने फलां सहाबी को देखा, सहाबी का कौल भी नहीं मिलेगा आपको, तो उनके दौर में कपड़े पर, पतले कपड़े पर करते थे, तो ये खबर वाहिद है। इस खबर वाहिद के जरिए से कुरान करीम का हुक्म ना तोड़ा जा सकता है ना हुक्म बदला जा सकता है। तो अफजल क्या हुआ, सबसे पहला काम तो पैर धोना है, नहीं पैर नहीं धो सकते तो चमड़े के मोजे पर पैर धो मसा कर सकते हैं, नायलॉन के सॉक्स पर हरगिज मसा नहीं होगा। यहां तक के वहां के अब्दुल्ला बिन बाज वगैरह का जो फतवा है वो भी यही कहते हैं कि नायलॉन के सॉक्स पर मसा नहीं होता, नहीं होता। तो हमारे पास जो अक्सर हम देखा देखिए ऑफिस में देखते हैं कि भाई आसानी है, भाई चलो ठीक है पढ़ लेंगे, भाई ऐसी नमाज जो आपकी नमाज के ही दर्जे वजू ही नहीं मुकम्मल हो रहा है तो आप नमाज कैसे होगी। अब कल के दिन कोई कहेगा कि भाई आस्तीन चढ़ाना, मेरा आस्तीन टाइट है, चढ़ाना मुश्किल है, तो मैं जो है ऊपर से मसाह कर लूंगा, क्योंकि पैर के मसे का हुक्म है तो वो भी कर लूंगा। तो ये तो एक तरीक़ेकार नहीं होगा। शरीयत आपकी सहूलत के लिए, सहूलत के हिसाब से नहीं है शरीयत, आप जैसा दिल चाहे वैसी शरीयत नहीं हुआ करती। शरीयत वो है जो अल्लाह और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बयान फरमाई है, हमें बतलाई है, हमें सिखलाई है, वही शरीयत हकीकी शरीयत है। तो लिहाजा जो हजरात हमारे, अक्सर हजरात जो सॉक्स वगैरह पर मसाह कर लेते हैं, इधर देखा उधर देखा, बास तो ऐसे भी देखा मैं माशाल्लाह से जूते के ऊपर ही मसाह कर रहे हैं, जूते के ऊपर भी मसाह नहीं होता, जूता मौजा नहीं कहलाया जाता,
जूते को मौजा नहीं कहलाया जाता, जूता अलग शय होती है, मौजा जूते के अंदर पहना जाता है और वो उस पर टखना जाहिर हो और आप उसके ऊपर आराम से चल फिर सके। मौजा असल जो होता है, जो मकसद क्या है कि आपको बार बार उतारने की जरूरत पेश ना आए, उसके अंदर पानी सरायत ना करे और आप बगैर जूता पहने के कई सफर आप आराम से रास्तों पर कर सके। तो आप बताइए, नायलॉन का सॉक्स पहन करके आप कौन सा सफर बगैर जूता पहने के कर सकते हैं? नहीं कर सकते। और दूसरी चीज, पानी खाली टपका गिरने की देर है, पानी अंदर उतर जाया करता है। तो नायलॉन के सॉक्स हरगिज खुफ के हुक्म में नहीं आते और वो खुफ का हुक्म शुमार नहीं होता। ये अहले सुन्नत वल जमात का मुत्तफिका अकीदा है। और एक जो रिवायत जो मैंने अर्ज की, वो उसके बुनियाद पर इमाम अहमद बिन हम्बल की बात लाई जाती है, मगर उसके बावजूद इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि इस पर न करना औला है और बेहतर है। और अब्दुल्ला बिन बाज जो अहले हदीस के इमाम है, उनका खुद कहना है कि हम इस बात के कायल नहीं है कि वो नायलॉन के सॉक्स पर कोई मसाह करते बैठे। तो मौजूद सामईन इकराम, वजू के दौरान होने वाली गलतियों से हत्तल मकदूर कोशिश करें कि बचें। ऐसी गलतियां जो हो सकता है कि आप गौर नहीं कर रहे हैं कि अच्छा, और एक मसला आता है कि एक पानी लोटा लेकर आप बैठे हैं वुजू करने, अब आप बेवजू है, तहारत जाकर आए, तो आप वुजू से तो नापाक है, छोटी हदस अकबर असगर है आपके पास, हदस अकबर नहीं है आपके पास, नजासत कुबरा नहीं है, सोगरा है, आप हदस अकबर असगर के मुर्तकिब हुए हुए हैं, यानी तहारत जाकर आए हैं, तो आप क्या करते हैं, लोटे में पानी डाल देते, हम लोग लोटे में सॉरी हाथ डाल देते, तो होता क्या, आपका ये हाथ तो पाक हो गया लोटे में डलते ही, मगर लोटे का पानी क्या होगा, वो नापाक होगा। इस एतबार से नापाक होगा, वो पानी पाक तो है मगर पाक करने की सलाहियत नहीं होती। तो लिहाजा लोटे को थोड़ा सा लुड़का करके पहले हाथ धोलें, उसके बाद अगर हाथ डालने की नौबत भी आती है तो फिर हाथ डाल करके पानी इस्तेमाल करें, चाहे वो बकेट बाल्टी भी है, नहाने हम लोग अक्सर होता है, गुस्ल की हाजत होती है या वजू, बकेट भर पानी में हाथ डालकर देखते हैं कि गर्म है नहीं है, हम अक्सर ये होता है गलती। तो अच्छा, अगर ऐसी कोई सूरत हाल हो जाए तो क्या करें, एक सवाल ये भी है कि भाई अगर ऐसा हम हाथ डाल चुके हैं लोटे में हो या फिर बकेट बाल्टी भर पानी हो, तो उस सूरत हाल में क्या करें, नल खोल दें, नल खोल करके बकेट को फुल होने दें, फुल होने के बाद जब बकेट उबल करके फुल होकर के बह जाए तो उसका हुक्म बदल जाएगा, वो पानी माए जारी हो जाएगा, बहता हुआ पानी बन जाएगा, इस वजह से उसका हुक्म वो पाकी के हुक्म में, पाक करने वाला पाक तो है ही, उससे आप बर्तन धोएं या आप उसको कपड़े धोएं, वो इस्तेमाल काबिल इस्तेमाल हो सकता है मगर पाक करने वाला नहीं। एक होता है पाक पानी, दूसरा होता है पाक करने वाला पानी, तो वो पाक करने वाला बाकी नहीं रहेगा बल्कि पाक रहा करेगा। तो इस किस्म की छोटी सी गलतियों से परहेज किया करें वजू के दौरान। अक्सर लोग कहा कर किया दांत में कोई, अगर आपके चने की दाने के मकदार भी अगर कोई चीज है तो पहले उसको दूर कर लिया करें, पहले उसको दूर कर लिया करें और हो सके तो मिसवाक का इस्तेमाल करें, क्योंकि आखिर वक्त दादा पीर अलैहि रहमा फरमाते हैं कि खातिमा बिल खैर चाहते हैं तो मिसवाक का इस्तेमाल करनी चाहिए, जो मिसवाक का कसरत के साथ इस्तेमाल करेगा उसका खातिमा खराब नहीं हो सकता बल्कि खातिमा बिल खैर होगा। जाहिरी बीमारियों से शिफा तो है ही है, ये एक अलग शय है। और खवातीन के हिसाब से वो पैरों में बिछुए पहनती है खवातीन, वो टाइट होते हैं बिल्कुल, तो और उसमें अगर पानी नहीं जाएगा या गुस्ल के वक्त हो या वजू के वक्त हो तो ना गुस्ल ना मुकम्मल होगा ना वजू मुकम्मल होगा। और एक बात जो है, अक्सर बच्चे जो है हाथों को पैरों को स्टिकर्स चिपका ले रहे हैं आजकल, टैटोज तो अलग शय रही, स्टिकर्स चिपका रहे हैं प्लास्टिक वगैरह के, पेंट के। वैसे तो टैटोज भी मना है इस्लाम में, हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गूंदने वाले और गुंदवाने वाले दोनों पर की मुमानियत का जिक्र फरमाया है, हुर्मत का जिक्र फरमाया है। तो अब रही बात स्टिकर चिपकाए, आप स्टिकर है तो स्टिकर चूंकि पानी को आपकी जिल्द तक पहुंचने से रोक रहा है तो वो जिल्द पर आपके वजू नामुकम्मल होगा। तो इन चीजों का वजू में खास तौर पर ख्याल रखा करें। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरी खल्क़िही व नूरि आरशिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमाइन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।